चेस्ट कंजेशन, सांस में घुटन और गीली खांसी हो गई है। अजवाइन की भाप सबसे इफेक्टिव नेचुरल रेमेडी है। गर्म पानी में 1 चम्मच अजवाइन डालकर 2 मिनट तक उबलने दें। अब इसकी स्टीम को कपड़ा ओढ़कर गहरी सांस के साथ इनहेल करें। इससे फ्लेम मेल्ट होता है, चेस्ट खुल जाता है और ब्रीदिंग इजी हो जाती है। रोजाना 5 मिनट करें, आपको तुरंत रिलीफ मिलेगा। ऐसे ही और देसी घरेलू नुस्खों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।